दोस्तों, कुदरती नज़ारे जितने खूबसूरत होते हैं वो उतने ही अनोखे और हैरान करने वाली होती है। प्रकृति हमेशा अपनी मर्जी से ही चलती है और बदलती है। हम इस वीडियो में ऐसी ही तस्वीर लेकर आए हैं जिसे देखने के बाद आप खुद कहेंगे कि वाकई कुदरत अपना करिश्मा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती है। आपने अलग अलग तरह के मशरूम को देखा होगा, और जरा इस नारंगी मशरूम का साइज को देखिए, ये कितना बड़ा है। आप इस पिक्चर को देखिए, दरअसल एक पत्थर के सहारे फंसे इन पत्तों को देखना वाकई कितना चौंकाने वाला नजारा है। अब इस पिक्चर को देखिए, इसे देखकर लगता है कि मधुमक्खियां भी कोई छोटी मोटी आर्टिस्ट नहीं होती। इस पिक्चर को देखकर आपको क्या लग रहा है? दरअसल नीली फंगस ने इस लकड़ी की पूरी अंदरूनी भाग का रंग बदल दिया। आपको इस पिक्चर में क्या दिखा? दरअसल ये चट्टान एक ड्रैगन के सिर जैसी नजर आ रही है।